हेलो दोस्तों, मैं मीना सिंह। हमारे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम खरोई की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। ये खरोई है, इसे गांव में सतपुतिया भी बोलते हैं, यूपी में। ये हमने आधा केजी लिया है और इसे छील के हमने लंबे लंबे या गोल भी आप काट सकते हैं। ये देखिए, हमने गोल भी काटा है। जो थोड़े पतले थे हमने इसे गोल गोल काट लिया है, और नहीं तो उसको हमने, ये गांव में एकदम इतनी छोटी छोटी आती हैं। और यहाँ पे गांव में क्या हर चीज़ देसी मिलता है, यहाँ देसी चीज़ें बहुत कम मिलती हैं। तो इसे हमने धो के छील के काट लिया है। और हमने एक आलू लिया जिसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। एक बड़ा प्याज है, लहसुन मिर्च है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च रखें। और ये चने का दाल है जिसे हमने भिंगा लिया है 5-6 घंटे के लिए, और इसे हम सब्जी में डालेंगे। तो आइए हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। और एक और चीज़ है, ये देखिए, ये जो हमने परवल का छिलका निकाला था, अभी परवल की जो हमने मिठाई अपलोड की है, तो इसका हम आप बताए थे कि हम इसकी भी सब्जी या भुजिया कुछ भी बना सकते हैं। तो हम इसी सब्जी में इसे भी डालेंगे। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, हमने कुकर रख दिया है गैस पे। कुकर को हम गर्म होने देते हैं। अब हम तेल डाल देते हैं इसमें। हमने सरसों के तेल में बनाएंगे इसे। आप अगर थोड़ा तेल कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। बहुत लोगों को सब्ज़ी में ज़्यादा तेल पसंद आता है। और हम कुकर में बना रहे हैं, कढ़ाई में नहीं बना रहे। कुकर में थोड़ा कम तेल में भी हो जाएगा। तो तेल को हम गर्म होने देते हैं, उसके बाद हम तड़का डालेंगे। तेल गरम हो गया है तो हम इसमें थोड़ी सी मेथी ऐड करेंगे तड़के के लिए, और थोड़ा सा हींग। और मेथी को भून लेने पे हैं। मेथी भुन गया है तो अब हम इसमें लहसुन और मिर्च डालेंगे। हल्का भुन गया है तो अब हम इसमें आलू डालेंगे और प्याज डालेंगे। एक साथ डालेंगे हम आलू प्याज, क्योंकि आलू को और प्याज को दोनों को एक साथ भून लेंगे। हल्का नरम हो जाएगा, क्योंकि खरोई अभी नहीं डालेंगे वरना ये वो पानी छोड़ने लगता है नरम हो जाएगा। तो इसके लिए हम आलू और प्याज को हल्का सा भून लेते हैं। ये देखिए, प्याज और आलू भुन गए हैं। तो अब हम इसमें जो परवल का छिलका है उसे भी ऐड कर देंगे। और इसमें हम नमक, चना दाल, ये सब ऐड कर देंगे इसी में। और 1 मिनट बाद हम इसमें मसाले भी ऐड कर देंगे। और इसे हम चला लेते हैं अच्छे से। 1 मिनट बाद हम इसमें मसाले भी ऐड कर देंगे। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से रखें। अब हम मसाले ऐड करेंगे इसमें। 1 मिनट हो गया है। आधा चम्मच से थोड़ा कम लाल मिर्च, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम हल्दी, और आधा चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर। और अब हम इसे 1 मिनट के लिए धीमी आंच पे भून लेते हैं। फिर हम इसमें खरोई को ऐड करेंगे। तो इसे
भुनने देते हैं 1 मिनट के लिए। मसाला हमारा हल्का सा भुन गया है, तो अब हम इसमें खरोई डाल देंगे। और हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके और 3 सीटी हम लगा देंगे। 1 कटोरी पानी। आपको जैसा ग्रेवी रखना है, सूखा बनाना है तो आप सूखा भी बना सकते हैं, एकदम सूखा। ये हमें इसे न ज़्यादा गीला बनाना है और न ही ज़्यादा सूखा बनाना है, एकदम लटर पटर रहे। तो अब हम इसे बंद करके और 3 सीटी लगने देते हैं। ये देखिए 3 सीटी लग गया है, तो अब हम कुकर को ठंडा होने देते हैं। उसके बाद हम डिश आउट करके आपको सब्जी फाइनली दिखाते हैं। ये देखिए हमने सब्जी को डिश आउट कर लिया है और ये आप चावल से खाएंगे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसे आप रोटी पराठा किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, लेकिन ये चावल के साथ बहुत मज़ा आता है। आप ये हमारी सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। और अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आगे मिलते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।